अर्जुन ने कहा, हे वृषणवंशी मनुष्य नाश चाहते हुए भी किसकी प्रेरणा से पाप करता है? यद्यपि ऐसा लगता है कि उसे बलपूर्वक पाप करने के लिए प्रेरित किया जा रहा है। हे साधु, वो हर अंतर जो जागेगा वहाँ पल पल गीता बोलेगी। जीवन की हर एक उलझन को वह सत्य तुला पर तोलेगी। जब जब भी प्रश्न उठे मन से, तब तब मैं पार्थ बन जाऊंगा। अंतर से उठेंगे केशव तब, हर उत्तर उनसे पाऊंगा, हर उत्तर उनसे पाऊंगा। हरिओम।